मेरी पसंदीदा कविताओं की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए सत्या शर्मा कीर्ति की प्रेम कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है चलो अब लौट आती हूं। हाँ, अब जब नहीं हूं तुम्हारे पास, तब भी कुछ बातें तुम्हें मेरी याद दिलाती होंगी ना। हाँ, अब जब नहीं हूं तुम्हारे पास, हाँ अब जब नहीं हूं तुम्हारे पास, तब भी कुछ बातें तुम्हें मेरी याद दिलाती होंगी ना। जैसे तुम्हारी अलगनी पर टंगी मेरी खुशियों की चाबी, तुम्हारी जेब में जो सहेज कर रखी थी मैंने कभी अपने सपनों की पर्ची, अपने होठों की हंसी जो मैं तुम्हारी बालकनी में सूखने छोड़ आई थी। हाँ, तुम्हारे किचन के ही किसी डिब्बे में बंद होंगे मेरी हसरतों के गरम मसाले। आते वक्त आटे के संग गूंथ छोड़ आई थी अपनी अनगिनत माधुर्यपूर्ण यादें। हाँ, अब जब नहीं हूं तुम्हारे पास, तब भी कुछ बातें तुम्हें मेरी याद दिलाती होंगी ना। जैसे तुम्हारी अलगनी पर टंगी मेरी खुशियों की चाबी, तुम्हारी जेब में जो सहेज कर रखी थी मैंने कभी अपने सपनों की पर्ची, अपने होठों की हंसी जो मैं तुम्हारी बालकनी में सूखने छोड़ आई थी। हाँ, तुम्हारे किचन के ही किसी डिब्बे में बंद होंगे मेरी हसरतों के गर्म मसाले। आते वक्त आटे संग गूंथ छोड़ आई थी अपनी अनगिनत माधुर्यपूर्ण यादें कि अब जब मैं नहीं हूं वहां, कि अब जब मैं नहीं हूं वहां, तो पूजा की थाली में सूख रहे होंगे हमारे संबंधों के पवित्र फूल। कि अब जब मैं नहीं हूं वहां, तो पूजा की थाली में सूख रहे होंगे हमारे संबंधों के पवित्र फूल। और दरवाजे पर मेरी आलता लगे पांवों की निशानियां अपनी याद दिलाती होंगी। कभी सीढ़ी के तीसरे पायदान से गिरा मेरा बिछुआ आज भी वहीं कहीं खनक रहा होगा ना, जहां अक्सर पीछे से मुझे डरा देते थे तुम। मेरे आलता लगे पांवों की निशानियां अपनी याद दिलाती होंगी। कभी सीढ़ी के तीसरे पायदान से गिरा मेरा बिछुआ आज भी वहीं खनक रहा होगा ना, जहां अक्सर पीछे से मुझे डरा देते थे तुम। फिर डर से निकली मेरी आवाज भी तो तुम्हारे मन के किवाड़ पर दस्तक देती होगी ना। फिर डर से निकली मेरी आवाज भी तो तुम्हारे मन के किवाड़ पर दस्तक देती होगी ना। कुछ खुली कुछ अधखुली सी कच्ची नींद से भरी तुम्हारी पुतलियों पर मेरे गीले बालों से गिरे पानी की बूंदें भी तो शायद अब आंखों में समा चुकी होंगी ना। कुछ खुली कुछ अधखुली सी कच्ची नींद से भरी तुम्हारी पुतलियों पर मेरे गीले बालों से गिरे पानी की बूंदें भी तो शायद अब आंखों में समा चुकी होंगी ना। कि हाँ, अब सोचती हूं लौट भी आऊं।
कि इस बार की सर्दी में बर्फ न बन जाए हमारे रिश्ते की गुनगुनी गर्माहट। कि हाँ, अब सोचती हूं लौट भी आऊं, कि इस बार की सर्दी में बर्फ न बन जाए हमारे रिश्ते की गुनगुनी गर्माहट। डर से निकली मेरी आवाज भी तो तुम्हारे मन के किवाड़ पर दस्तक देती होगी ना। कुछ खुली कुछ अधखुली सी कच्ची नींद से भरी तुम्हारी पुतलियों पर मेरे गीले बालों से गिरे पानी की बूंदें भी तो शायद अब आंखों में समा चुकी होंगी ना। हाँ, अब सोचती हूं लौट भी आऊं, कि इस बार की सर्दी में बर्फ न बन जाए हमारे रिश्ते की गुनगुनी सी गर्माहट। गुनगुनी सी गर्माहट। और अब सुनिए सत्या शर्मा कीर्ति की एक और कविता। कविता का शीर्षक है ख्वाहिशें। हाँ, जब यूं ही कभी किसी शान ढले, रूठ कर मुझसे दूर चले जाओगे तुम, बिना किसी आहट, बिना कुछ कहे। हाँ, जब यूं ही कभी किसी शाम ढले, रूठ कर मुझसे दूर चले जाओगी तुम, बिना किसी आहट, बिना कुछ कहे। सुनो, तब कुछ चीजें जो याद दिलाएंगी तुम्हारे जाने के बाद भी। कुछ चीजें जो याद दिलाएंगी तुम्हारे जाने के बाद भी, तुम उन्हें भी अपने साथ ही लेते जाना। वो धुन जो गाती हो अक्सर तुम मेरे लिए, वो अपना कोमल स्पर्श जो तुम्हारे हाथों से छन कर समा जाता है मेरे हाथों में। वो बातें जो घंटों किया करते थे हम दोनों। कुछ चीजें जो याद दिलाएंगी तुम्हारे जाने के बाद, तुम उन्हें भी अपने साथ लेते ही जाना। वो धुन जो गाती हो अक्सर तुम मेरे लिए, वो अपना कोमल स्पर्श जो तुम्हारे हाथों से छनकर समा जाता है मेरे हाथों में। वो बातें जो घंटों किया करते थे हम दोनों। वो एहसास जो तुम्हारी मौजूदगी में तृप्त करती है मुझको। वो बरसातों का पानी जिसने बेवजह भीगते हैं हम दोनों। वो बरसातों का पानी जिसमें बेवजह भीगते हैं हम दोनों। वो स्नेह का बंधन जिसमें समर्पण के साथ बंधे हैं हम दोनों। वो खाने का स्वाद जो कभी कभी प्रेम से बनाती हो तुम मेरे लिए। वो खिड़की का किनारा जहां खड़े होकर दूर तक निहारती हो तुम मुझे। बालकनी का वो कोना जहां चाय संग पढ़ती हो तुम अखबार की खबरें। अपनी वो खुशबू जो बिखरी रहती है घर के हर कोने में। अपने कदमों की वो आहटें जो गूंजती हैं घर आंगन में। हर वो खूबसूरत पल जिसमें होते हैं हम दोनों। हाँ, समेट लेना अपनी हर वो मौजूदगी जो बस रुलाएगी मुझे। हाँ, समेट लेना। हाँ, समेट लेना अपनी हर वो मौजूदगी जो बस रुलाएगी मुझे। या सुनो, यूं करना मुझे भी समेट चल देना तुम अपने ही संग। या सुनो, यूं करना मुझे भी समेट चल देना तुम अपने ही संग। जहां फिर
जुदा ना हो पाए हम दोनों, जहां फिर जुदा ना हो पाए हम दोनों। हर वो पल जिसमें होते हैं हम दोनों, हाँ समेट लेना अपनी हर वो मौजूदगी जो बरबस रुलाएगी मुझे। यूं करना मुझे भी समेट, चल देना तुम अपने ही संग, जहां फिर कभी जुदा ना हो पाए हम दोनों, जहां फिर कभी जुदा ना हो पाए हम दोनों। और अब पेश है सत्या शर्मा कीर्ति की एक और कविता। कविता का शीर्षक है तुम पुकार लेना। हां, आऊंगी लौटकर, बस तुम पुकार लेना मुझको। जब बरस रही हो यादें कुहासे संग किसी अंधेरी सर्द रात में, और वो ठंडी एहसास जब कप कपाए तुम्हारे वजूद को, पुकार लेना मुझको। हां, आऊंगी लौटकर, बस तुम पुकार लेना मुझको। जब संघर्षों की धूप झुलसाने लगे तुम्हारे आत्मविश्वास को, उग आए फफूले तुम्हारे थकते पांवों में। जब मन की पीड़ा हो अनकही, हां पुकार लेना मुझको। हां पुकार लेना मुझको। आऊंगी लौटकर, बस तुम पुकार लेना मुझको। जब उम्र की चादर होने लगे छोटी, जब आंखों के सपने कहीं हो जाएं गुम, जब हाथों की पकड़ होने लगे ढीली, जब संबंधों की डोर चटकने लगे, हां पुकार लेना मुझको। मैं लौट आऊंगी लौटकर, मैं आऊंगी लौटकर। हां बस एक बार पुकार लेना मुझको। जब उम्र की चादर होने लगे छोटी, जब आंखों के सपने कहीं हो जाएं गुम, जब हाथों की पकड़ होने लगे ढीली, जब संबंधों की डोर चटकने लगे, हां पुकार लेना मुझको। मैं आऊंगी लौटकर। हां बस एक बार पुकार लेना मुझको, बस एक बार पुकार लेना मुझको। और अब सुनिए सत्या शर्मा कीर्ति की एक और कविता। कविता का शीर्षक है अनकही ख्वाहिशें। सुनो, मैं कोई कवि नहीं, सुनो मैं कोई कवि नहीं हूं कि उकेर दूं शब्दों की चित्रकारी, कि बुन दूं हमारे तुम्हारे अनकहे ख्वाहिशों के अधूरे गीत, कि रोक दूं अक्षरों को जिसकी डाल पर झूले, डाल तुम गाओ सावन के हरियाली गीत। सुनो मैं कोई कवि नहीं हूं, सुनो मैं कोई कवि नहीं हूं कि उकेर दूं शब्दों की चित्रकारी, की बुन दूं हमारे तुम्हारे अनकहे ख्वाहिशों के अधूरे गीत, कि रोक दूं अक्षरों को जिसकी डाल पर झूले, डाल तुम गाओ सावन के हरियाली गीत। सुनो अगर मैं सचमुच कवि होता तो किताबों की नाव बना ले जाता तुम्हें डल झील, और उसके चश्मे में देखता तुम्हारे माथे की चमकती सी बिंदी। सुनो अगर मैं सचमुच कवि होता, सुनो अगर मैं सचमुच कवि होता तो किताबों की नाव बना ले जाता तुम्हें डल झील, और उसके चश्मे में देखता तुम्हारे माथे की चमकती सी बिंदी। हां कि अब सोचता हूं कभी किसी क्षण मैं बन ही जाऊं कवि,
और दोहों में टांक दूं तुम्हारी उन्मत्त हंसी, छंदों में समेट लूं तुम्हारी अनकही अनगिनत खुशी, ताकि गजल के पायदान से उतर तुम समा जाओ मेरी लेखनी में। हाँ कि अब सोचता हूं, हाँ कि अब सोचता हूं कभी किसी क्षण मैं बन जाऊं कवि और दोहों में टांग दूं तुम्हारी उन्मुक्त हंसी, छंदों में समेट लूं तुम्हारी अनकही अनगिनत खुशी, ताकि गजल के पायदान से उतर तुम समा जाओ मेरी लेखनी में। अगर मैं सचमुच कवि होता तो तुम्हारी किताबों की नाव बना ले जाता तुम्हें डल झील, और उसके चश्मे में देखता तुम्हारे माथे की चमकती सी बिंदी। सुनो, मैं कोई कवि नहीं हूं कि उकेर दूं शब्दों की चित्रकारी, बुन दूं हमारे तुम्हारे अनकहे ख्वाहिशों के अधूरे गीत, कि रोप दूं अक्षरों को जिसकी डाल पर झूले डाल तुम गाओ सावन के हरियाली गीत। और अब सुनिए सत्या शर्मा कीर्ति की एक और कविता। कविता का शीर्षक है आओगी न तुम। जब जूझती थी तुम कीमों की असहनीय वेदना से, तब गहन पीड़ा की नदी बहती थी तुम्हारे चेहरे की नरम शिराओं में। जब जूझती थी तुम कीमों की असहनीय वेदना से, तब गहन पीड़ा की नदी बहती थी तुम्हारे चेहरे की नर्म शिराओं में। हां देखा करती थी उसे तुम्हें छुपाते हुए आंखों के कोरों पर बांध लगाते हुए। हां देखा करती थी, हां देखा करती थी उसे तुम्हें छुपाते हुए आंखों के कोरों पर बांध लगाते हुए। जब तुम्हारे सर के बाल छोड़ रहे थे तुम्हारा साथ, तब हंसकर कहा करती थी तुम, देखो हो रहा है मेरा कायांतरण। पर तुम्हारी आंखों को अपने लंबे बालों संग विशोह राग गाते अक्सर सुना करती थी मैं। जब तुम्हारे सर के बाल छोड़ रहे थे तुम्हारा साथ, तब हंसकर कहा करती थी तुम, देखो हो रहा है मेरा कायांतरण। पर तुम्हारी आंखों को अपने लंबे बालों संग विशोह राग गाते अक्सर सुना करता था मैं। हां स्वीकार है मुझे, जब कैंसर से जर्जर शरीर में जीवन मौत से संघर्ष करती थी तुम, बार बार जुड़ने की चाह में टूटती थी तुम। उस असहनीय पलों में कई बार चाहा था मैंने कहना, हे ईश्वर मुक्त कर दो। हां स्वीकार है मुझे, हां स्वीकार है मुझे, जब कैंसर से जर्जर शरीर में जीवन मौत से संघर्ष करती थी तुम, बार बार जुड़ने की चाह में टूटती थी तुम। उस असहनीय पलों में कई बार चाहा था मैंने कहना, हे ईश्वर मुक्त कर दो। पर अब जब तुम मुक्ताकाश में विलीन हो गई हो, तो चाहती हूं फिर से तुम्हें देखना। पर अब जब तुम मुक्ताकाश में विलीन हो गई हो, तो चाहती हूं फिर से तुम्हें देखना, तुम्हारे जर्जर शरीर को छूना, दौड़ दौड़ कर तुम्हारे लिए दवाइयां लाना, तुम्हें फिर कीमों की पीड़ा झेलते देख रोना, बगैर बालों की तुम्हारी खूबसूरती निहारना। पर तुम कहीं नहीं हो, वो बिस्तर
वो दवाइयों का टेबल, कोने का डस्टबिन सब खाली है, पर तुम कहीं नहीं हो, पर तुम कहीं नहीं हो। वो बिस्तर, वो दवाइयों का टेबल, कोने का डस्टबिन सब खाली है, पर मैं खाली नहीं होना चाहती। तुम लौट आओ कि मैं चाहती हूं फिर से दौड़ दौड़ कर तुम्हारे लिए दवाइयां लाना, पर मैं खाली नहीं होना चाहती। तुम लौट आओ कि मैं चाहती हूं फिर से दौड़ दौड़ कर तुम्हारे लिए दवाइयां लाना। आओगी ना तुम? आओगी? और अब सुनिए सत्या शर्मा कीर्ति की एक छोटी सी कविता। हाँ, फिर आऊंगी तुम्हारी यादों में। हाँ, फिर आऊंगी तुम्हारी यादों में। अपने दिल के कमरे को रखना तुम खाली। सुनो, बाहर शोर होगा जमाने का। सुनो, बाहर शोर होगा जमाने का, और दुखों के तेज धूप में पीले हो जाएंगे हमारे रिश्ते के कोमल पत्ते। सुनो, बाहर शोर होगा जमाने का, और दुखों के तेज धूप में पीले हो जाएंगे हमारे रिश्ते के कोमल पत्ते। फिर भी आऊंगी तब मेरी धड़कनों की आहट पर। फिर भी आऊंगी तब मेरी धड़कनों की आहट पर। तुम खोल देना अपने मन में चढ़ी वेदना की सांकल को। फिर भी आऊंगी तब मेरी धड़कनों की आहटों पर। तुम खोल देना अपने मन की चढ़ी वेदना की सांकल को।